I'm Dr. Padma from Pashmina Goat Farm, Upshi Sheep Husbandry Department. So basically, अभी डॉक्टर मुरुक को आना था जो DSHO हैं सर, तो मैं short notice का कितना इकालम चुकते ले. So first of all, I just want to know your background. Like actually, आप लोग यहाँ पे as a क्या हो like entrepreneurs या दा एक अच्छी चीज़ है तो एक अदा संगता इन हमको mix in the sense like graduated and graduation in Okachige. अच्छा सारे पश्मीना फील्ड से रिलेटेड है हला मना interested ओके ठीक रहा सा so आई थिंक इसकी जरूरत नहीं है इसको ऑफ कर देते हैं उसके लिए चाहिए आपको थोड़ा नॉइज कर रहा है ना okay so basically ना कहता I am a veterinarian so पश्मीने related जो भी आपको production के related हो होता है ना जो raw material actually होता है पश्मीना सा on that topic I can like tell you everything so today topic was spinning के ऊपर था so I don't know अगर found that so spinning actually हाला spinning वो क्या देना पश्मीना के प्रोसेसिंग में आता है दैट एवरीबॉडी नोज राइट लाइक प्रोसेसिंग ना यानो प्रोसेसिंग ना कहते ना फर्स्ट ऑफ ऑल आपका आता है ये सच ब्रीफ एक डिस्टेंट ठीक है फर्स्ट ऑफ ऑल आपका मेन नो कि रॉ मटेरियल को आप कैसे हार्वेस्ट करते हो रॉ मटेरियल हार्वेस्टिंग ना है रॉ मटेरियल हार्वेस्टिंग के बाद आपको क्या आता है स्काउरिंग और डीहियरिंग लेट्स राइट डीहियरिंग स्काउरिंग ठीक है स्काउरिंग एक थिंग है उसके बाद जो डीहियरिंग होता है उसके बाद आपका आता है जो आज का है टॉपिक दैट इज स्पिनिंग हला सो फर्स्ट ऑफ ऑल कितना आएंगे जस्ट एक पश्मीना के बारे में थोड़ा सा मैं इंट्रोडक्शन दे देती हूँ आप सबको ठीक है सो पश्मीना जो है एक बेसिकली एक ऐसा फाइबर है का कितना सॉफ्टनेस ना फाइननेस के लिए जाना जाता है आई थिंक दैट एवरीबॉडी नोज अबाउट इट एंड ये पश्मीना फाइबर को कितना आता है चंगथंग ब्रीड चंगथंग साइड ने निजाश क्यों होता ना चंगथंग कितना आपको जो चंगथंग की ब्रीड ऑफ गोट होता है हला काफी करने कितना मतलब पश्मीना थोड़ा मेरा वो होता है जो एक्चुअल कितना गोट है जिससे हमें पश्मीना मिलता है द रॉ मटेरियल दैट वी गेट राइट सो जब अगर आपने पश्मीना गोट देखा होगा ना उसके बाहर का जो कोट होता है दैट इज एक्चुअली कॉल्ड एज द गार्ड हेयर गार्ड हेयर नीचे टिक टिक साले और उसके अंदर जो अंडर कोट होता है दैट इज एक्चुअली द पश्मीना गार्ड हेयर का क्या होता है ना लाइक पश्मीना गोट तो आ लेंगे जब ना आप लोगों ने देखा है लाइक ऑल ऑफ यू हैव सीन इट देखा होगा है सो अगर आप पश्मीना की फील्ड में कुछ काम कर रहे हो ना फर्स्ट ऑफ ऑल आपको पश्मीना गोट देखना चाहिए सा उसके बारे में आपको पता होना चाहिए कि क्या कैसे निकलता है बाहर हेयर बो यू नो कि नंकू हेयर बोनो हाँ तो बाहर हेयर बो कहते ना काफी कोर्स होता है अगर आपने देखा होगा ठीक है तो बाहर का हेयर दैट इज गार्ड हेयर उसको गार्ड हेयर बोलते हैं और जो अंदर का कोट होता है दैट इज एक्चुअली द पश्मीना जो सॉफ्टनेस के लिए जाना जाता है फाइननेस के लिए जाना जाता है सो व्हाट वी नीड इन दिस स्पिनिंग ना कहते ना आता पश्मीना निकलती जुटानो कॉम जुटानो हाँ तो जो पश्मीना कैसे निकलता है ना फर्स्ट ऑफ ऑल जैसे राउंड द ईयर गति पश्मीना को गति कॉम्बिंग है थ्रू जानो ठीक है जो एक कॉम्ब होता है कॉम्ब देखा है आप लोगों ने पश्मीना कॉम्ब हला तो कॉम्ब थ्रू गति कॉम्बिंग जानो जैसे लुक है ना शेयरिंग चल रहा बट इन दिस केस ना मैनुअली जानो या कॉम्ब के थ्रू हम यूज करते हैं सो बिकॉज पश्मीना गोट का जो होता है जो अंदर का जो कोट होता है दैट इज पश्मीना दैट इज द मेन इसेंशियल पार्ट जो भी कहते ना था इवेंचुअली जो भी एक प्रोडक्ट बनता है एक फैब्रिक बनता है सो वी हैव टू फोकस ऑन द पश्मीना प्रोडक्शन सो ये रॉ मटेरियल एक्सट्रैक्शन इन हमको अराउंड द ईयर ना था अप्रैल मई डिपेंडिंग अपॉन द टेम्परेचर उस टाइम पे कहते ना बताएं पश्मीना को हम कॉम्प करते हैं हाँ बोले तो वो करते हैं सो लेट्स कम टू द स्पिनिंग पॉइंट अब प्रोसेसिंग इनको कितना फर्स्ट ऑफ ऑल द हार्वेस्टिंग इनको जो पश्मीना गोट होता है तो इनको कहते दो फैक्टर्स होता है एक कहते ना उसका जेनेटिक नेचर है जेनेटिक नेचर ना कहते ना उसका क्या कैसे उसका जेनेटिक नेचर है प्रोडक्शन के लिए समझ ले और इन्वायरमेंटल एस्पेक्ट इन्वायरमेंट ना जैसे आप बोलोगे कि इन अ प्लेन एरिया जिना के तना था पश्मीना गोट गति डालते वी वांट अ वेरी गुड क्वालिटी ऑफ द पश्मीना जरा दैट इज क्वाइट नॉट पॉसिबल क्योंकि उसका जेनेटिक नेचर होता है कि
in a temperature of like -20 and -40 degrees centigrade, they can give you the best pashmina. So eventually, for the raw materials, the genetic environment factor, ये दो चीजें होती है, ठीक है। ये दो चीजें होती है जिससे आपका जो रॉ मटेरियल है उसका क्वालिटी एज वेल एज द क्वांटिटी विल मैटर। सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट जब आप रॉ मटेरियल बनाओ। तो इवेंचुअली तो क्या होता है, जैसे मतलब शॉल चढ़ो या मतलब कुछ भी बनाते हो पश्मीना का, उसको ही कहते हैं ना क्वालिटी इट मैटर्स, राइट। तो फिर कहते हैं ना आप पश्मीना घोट का जो है जेनेटिक नेचर प्लस इन्वायरमेंट वेयर यू रेयर इट, that is the two main important factor to get the best yield of pashmina as well as the best quality of pashmina. I can say it in a way like quantitative as well as qualitative nature. So this is things, and I think अगर आप लोग कहते ना जैसे चौथा साइड दो हला वहाँ पे जो नोमैड्स होते हैं कौन कहते हैं रेबो खुदेश के, तो they are the like main breeders of the pashmina goat. They are like the ground last Tuesday, and eventually around the year in April, May, June, depending upon the temperature, का temperature पश्मीना molting जैसे जैसे हर सब में होता है, जैसे चामो जैसा ना या खी जैसा ना certain year zukshina कहते ना, but just that same happens with the pashmina goat as well. So the major factor is the temperature. So we can say like in the month of the spring, like April या May the time कहते हैं पश्मीना खुराना from बुद्धियान. So what we do is we just मतलब उसको हम facilitate करते हैं through combing. Somebody says कि कोई बोलते हैं कि it's quite painful for them, but on the other hand कौन खाम सांग चाहते दो. So because I've seen it like actually on the ground, उसके बाद क्या होता है, summer आ जाता है. Overall pashmina का nature क्या होता है, they have that insulating property. However, insulation doesn't means कि कहते ना मैंने टोनमो चिपको रहा, तो टांगमो जैसे कि वो नहीं हुआ था सिकमोले का सनामा अंशुके कहते ना पश्मीने नंबर कहते ना कांस पोशिल थे मकाल चले. So that is the insulating property of the pashmina कि कहते ना वो टेम्परेचर को, अंदर के टेम्परेचर को वो सही रखता है. पिलो अगर छत पर ना वो अंदर ठंडा रखेगा, वैसा उसका नेचर है. सो इन द टाइम ऑफ लाइक स्प्रिंग व्हेन वी गो फॉर द कॉम्बिंग ऑफ द पश्मीना, दैट समवट हेल्प्स द गोट आल्सो. विथ द टाइम पे बन जाएगा तो छत पर शुरू जाना पर द समवट फील्स गुड आल्सो. सो ते टाइम जी का कहते ना कहता है पश्मीना कॉम्बिंग हम करते हैं. एक तो फिजियोलॉजिकली जेना वो ऑटोमेटिकली मोल्टिंग होना शुरू हो जाता है, तो उसको हम फैसिलिटेट करते हैं थ्रू कॉम्बिंग. आई होप यू ऑल गाइस गॉट इट. ये पूरा प्रोसेस वो कहते ना यार, अब अगर आप ग्राउंड से देखोगे, राइट फ्रॉम द कलेक्शन ऑफ द रॉ मटेरियल, राइट फ्रॉम हाउ दे ना दे कीप द गोट्स, हाउ दे रियर द गोट्स, दैट वुड बी वेरी मच हेल्पफुल फॉर ऑल ऑफ यू गाइस. सो आप लोग कभी चंगतंग गए हो, आप लोगों ने देखा होगा ताज बनाइले माथो आना सो थोंसना ची थों करे. थोड़ा मुझे बताओगे पश्मीना गोट्स के बारे में? उसको कैसे पता है और कैसे माउंटेन्स पे ग्रेजिंग के लिए लेके जाता है. ओके. अभी जैसे I am from Durgam, I am from Changta region. Okay, that's really good. Seeing the people who rear livestock. Okay. So yeah, so I think you might have you have got enough knowledge about it, about the pashmina goats, but I am telling all the people who are from Leh and outskirts area, like if you are into pashmina, like really into pashmina, you must go and visit Changta. Actually visit them, क्योंकि जब आपका फाइनल प्रोडक्ट बन जाता है सर, विल गो इनटू स्टेप्स लाइक स्पिनिंग के बाद वीविंग होता है ना, एंड देन यू गो फॉर द डाइंग एंड ऑल एंड मेकिंग द फैब्रिक एंड देन मार्केटिंग, बट देन इवेंचुअली यू हैव टू सी द ग्राउंड हाउ दे लाइक, देन यू विल एक्चुअली रियलाइज द वर्थ ऑफ द पश्मीना. सो आई जस्ट वांट टू फोकस ऑन दैट ऑल्सो, कि आप लोग एक्चुअली ग्राउंड पे जाके भी वो चीज़ देखें.
So actually जो topic है आज spinning का, that is very short actually, and that too it is concerned with the traditional methods of spinning. The spinning that you want to I'll come to the point of traditional spinning actually, okay. So spinning na क्या देना मतलब बाल खलचे जमरा in a very like locally ये स्पेरा था ना बाल खलन रहे एक क्या बोलते हैं उसको हाँ उससे हम खलन रहे तो इसमें क्या होता है ना स्पिनिंग में टू मेथड्स होता है ठीक है एक आपका होता है हैंड से दैट इज क्वाइट मैनुअल चीजेस नो या और दूसरा आता है आपका मैकेनाइज्ड वे सो राइट नाउ मतलब जो भी कहीं भी जाओ एवरीथिंग इज टेक्नोलॉजी ड्रिवन राइट सो इन टर्म्स ऑफ पश्मीना आल्सो तरुण कितना लापेगा खाली दुखचेगा but there is like technology that has come into this factor also. So one I would like to focus on the hand manual, which is actually very good. In a charm disadvantage में क्या hand manual है ना I think everybody knows this. सबने देखा होगा बाल खला तो दो बाल हमारे गिंदो अभी ले गिंदो बाल खला दो in local is ना that is spinning जो एक नतीला yarn वानो नता कितना पश्मीना इंडो या कोई भी wool कितना नता कॉम just this thing like lot of grammar that is yarn उसके बाद जब आप उसको खल चिपने खलचे से चुप that is spinning right so one is the hand ठीक है hand ना कहता one thing आप अभी देखा मैंने चरखा होता है that will also come in hand because you are using the hand right so hand ना कहता ना it's very good system so but the only disadvantage I would like to say is ये ना कहता ना थोड़ा सा time consuming है it's very time consuming and then it is painstaking and it's quite laborious I would say वना थोड़ा सा laborious काम है और थोड़ा इसमें time ज़्यादा लगता है मेहनत ज़्यादा लगता है that is one factor otherwise it's the best way but then obviously with generation and generation with 21st century and now 2023 and now mechanized way has come out everything is technology driven right so in mechanized form na there are two things चीरा एक आता है आपका नायलॉन एक चिक कहते ना आता यान है ना को नायलॉन या प्रोसेस दे जानो हवाले एक दूसरा आता है आपका पीवीए फाइबर आई डोंट थिंक आप लोगों को दिख रहा होगा यार अच्छा सो मैकेनाइज्ड ना कहते ना चलक मिस दो एक होता है नायलॉन जिसमें आप जो पश्मीना फाइबर होता है उसको आप उस यार्न को आप मिक्स करते हो नायलॉन फाइबर के साथ ठीक है एंड दूसरा आता है आपका जिसमें आप पॉलीविनाइल अल्कोहल फाइबर दैट इज पीवीए स्टैंड्स फॉर पॉलीविनाइल अल्कोहल ठीक है सो पीवीए फाइबर के साथ आप मिक्स करते हो और दूसरे जो है दैट इज मिक्स विद नायलॉन नायलॉन फाइबर के साथ आप मिक्स करते हो सो इसका या जो पश्मीना फाइबर है तो ना नायलॉन फाइबर इसका मिक्स जो स्टेक है ना जो चाहिए जो टेक्नोलॉजी ना सा तो उसको देंगे स्पिनिंग चाहिए सा तो इवेंचुअली जो आपका प्रोडक्ट होगा तो आता जमरो 100% प्योर पश्मीना 99% प्योर पश्मीना तम शिक्षेस्ते क्या तम शिक्षेस्ते में क्या जमरो तो that factor comes here the nylon and naketa nylon is just kind of pashminic so because but so what we do here is in naketa nangata hydrochloric acid HCl so त्यो नंबर कहते हैं ना you treat जानो है HCl से हम इसको treat करते हैं तब बन जाएगा तो ना स्पिनिंग जो या फिर हमारा प्रोडक्ट बन गया या जो भी आपका फैब्रिक बन गया हुआ ठीक है उसके बाद आप क्या करते हो इसको आप ट्रीट करते हो विद हाइड्रोक्लोरिक एसिड तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड नंबर ट्रीट जो अच्छी पने पश्मीना कहते हैं ना चांचा में क्या हाँ कुछ नहीं होता उसको what happens is nylon gets affected nylon आती ट्रीट जो इस तरह nylon पूरा जो नो पश्मीना रहता है so then purity factor आ गया ना तो नायलॉन का वो नहीं रहता है then you get the pashmina so this is one thing now I'll talk about the disadvantage of using the nylon the nylon one thing is eco-friendly हिसाब से nylon is not considered eco-friendly right so one major disadvantage so that वैसे भी हमारा चीज़ों का organic and just them young cheese या चीज़ों का pure लोगों से जब organic हर चीज़ जैसे ना इन्ना adulteration omega चीज़ हमें ना adulterate वो factor आ जाता है ना so similarly eco-friendly ecosystem ना friendly हिसाब से nylon is not considered eco-friendly one major disadvantage of that हो सर
सेकेंडली इससे क्या होता है ना, जो नायलॉन नंपोगती जो कान वो फाइनल जो फैब्रिक रहता है, जो प्रोडक्ट नहीं लगे क्या पा वो तभी कहते हैं ना, जो ओवरऑल जो उसका ड्यूरेशन ऑफ स्ट्रेंथ रहता है, मतलब क्वालिटी एकदम छत्तीस तो बच्चों ना वो नायलॉन है इसका ना मार्क क्या हाँ वाले तो ये क्या है, that is one thing, that two major disadvantage समझे. Secondly यहाँ पे PVA fiber, so polyvinyl alcohol fiber जानो समझे. So PVA fiber nampu treat chachipone the final fabric पर obviously purity का concern है ना, पश्मीना प्योर चाहिए हमें है ना, तो ये ना कहते ना मता hot water nampu treat चचेस हाँ, तो इसमें हम hot water से treat करते हैं, not hydrochloric acid HCl से treat नहीं करते, हम hot water से treat करते हैं. तो hot water से तो obviously जंग supposition में क्या पश्मीना को तो कुछ होने वाला नहीं है, so but PVA gets dissolved in hot water, hot boiling water है ना. But even disadvantage होते हो ना कि PVA fiber वो is quite expensive. However, so that is a major disadvantage of this. So traditional या आपका जो local है या लापाना purchases है ना या आपका mechanized ways है ना. Overall in these three techniques है ना कोगा laborious पंगाती थे ना hand is the best one है वो चीज़ है. बाकी प्रैक्टिकली कहते हैं ना, आप लोगों ने किया है क्या लेग स्पिनिंग just ना just ना उसमें कैसे होता है, मतलब कितने टाइम में कहते ना छाड़ दो यू ना. So that is आवाज़ कहता हैंड ना जा लाइक चरखा स्पिनिंग व्हील कॉन्सेप्ट पर संभा. तो more into but क्योंकि टेक्नोलॉजी ना obviously the nylon ना कहते ना PVA यूज़ पे जाते सा चरखा कहते ना is the most feasible and the viable one is considered, right? So so this is spinning actually. So spinning, as I said, it's a very short topic. So this completes the spinning actually, sir. So बाकी आपको कुछ भी related to goat से do पश्मीना या पश्मीना production related हो या कुछ भी आपको raw material के connection in na your because I'm not actually more into processing thing. So you can ask me. Yeah. बस वही है. Thank you. Pashmina she's in all of the doesn't need a thing as open at the chemical monetaste, Nelonopa Lusamanalia, taste your kidna. Nylon bo jaune vous êtes noyé. So pashmina bo lusano. Oh, tenez tu pashmina solo overall. Hazananya po. Hazane. तभी जिससे you mechanize ना उसनो. जैसे अगर आप जे लपन हाथी खाला में तो जनता तो प्योर लेट खाते ना उसने तब mechanize बिना चलक नहीं से होते ना उसते चिक कहते ना माता दक्सा ये नायलॉन या प्रोसेस दे जो जैसे चिक वो कहते ना माता PVA ऐसे कंजे में लगे PVA फाइबर वो है सा तो नायलॉन या प्रोसेस चिक ने जुक पे कंगा ता पश्मीना करांगोस पा पश्मीना शॉल करांगोस पा तो उसके लिए हम क्या करते हैं लास्ट का कहते ना माता हाइड्रोक्लोरिक एसिड ट्रीट कर यार वो तो एसिड पंगे हम पंगे ट्रीट जानो ते फैब्रिक या जो भी शॉल जो तो फॉर एग्जांपल मैं ती शॉल कंसीडर जो सा तो उसको हम हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ ट्रीट कर देते हैं सा तो ट्रीट चिपने नायलॉन जो है वो खत्म हो जाता है इसका हाँ तो हमारे पास रहता है क्या पश्मीना सो दैट मैटर तो रेजिस्टेंस समझ बाकी PVA नंगू का आप हॉट वाटर से करते हो छू छानते सो छू कलकान छानते ना तांस पर तो PVA जो है वो खत्म हो जाता है डिसॉल्व हो जाता है पर आपका पश्मीना रहता है समझा मगर PVA वो कहते हैं से ग्रीनचा नहीं होता क्या मतलब समझा ले और तो जिस ना इन्ना से जैसे दक्षिण कहते हैं अगर आप यहाँ भी प्रैक्टिस कर रहे हो बाई चरखा कर रहे हो so overall अगर मैं practically consider जो ना चरखा would be the best one to do. So that's why अभी आप चरखा से कर रहे हो ना तो समझते हो but ऐसे आपको पता होना चाहिए वैसे टॉपिक पॉइंट कहते हैं ट्रेडिशनल लेगा तो ट्रेडिशनल स्पिनिंग मेथड्स के ऊपर है सा but for your knowledge है हाला ऐसे होता है मैकेनिज्म but then because of the factor नायलॉन की वजह से या PVA की वजह से मतलब इन चरखे का मतलब लपन हो जाने दा उसी पे मतलब कन्फाइन जस्ट दोस्तों हाँ वाले वो चीज़ है फिर बाकी पश्मीना कहते ना यार जिसे मतलब बहुत अच्छा फाइबर है सोचा एंड इट्स इम्पोर्टेंस इज शुड बी रिकॉग्नाइज्ड सो रिकॉग्नाइज हो भी रहता आप लोग जैसे ट्रेनिंग कर रहे हो
एंड हमें बुलाया है एज अ स्पीकर वट एवर नॉलेज वी हैव ना, तो हम आपके साथ शेयर करेंगे चाहे कुछ भी होना सुन से। तो ओवरऑल इफ वी आप लोग भी अच्छे से पश्मीना के ऊपर काम करोगे यहाँ जो ना, देन पश्मीना विल डेफिनेटली गेट द इम्पोर्टेंस इट इज़ गेटिंग एक्चुअली अला खूब सुनो का तो ये वरना जरूरी नहीं है बाकी ये इतना ज़्यादा जैसे जो चाहता है लोग या मेरे साइड इंडो वाला because nga long is nga changta duk sten sonsa मैंने खुद देखा है फील्ड का था तो फार्म का था sten sonsa so it's very good like the pashmina goats and now pashmina goat का ने जुट पे का मतलब सिर्फ pashmina बस आता शावा on ten तो है उसके लिए इतना नहीं होता but मेन वो होता लेना से भी ज़्यादा है ना तो it's very good मुझे बहुत अच्छा लगा कि आप लोग सब इस चीज़ के ऊपर ट्रेनिंग कर रहे हो and you guys are like really appreciated या any more questions आप पूछ सकते हो definitely हाँ पता नहीं है पता चुस्ते सर इंस्टिंग ये दा एक जो टॉपिक पर चुन जी दूँगा और फिर मैं बाकी यहाँ पश्मीना गोट जिसको ला साइड में जेन दूँ मैं पता नहीं जाने जाता है बाकी पश्मीना गोट्स के बारे में तो मैं बहुत घंटे में तक लेक्चर दे सकती हूँ दैट्स ओके बट वी जस्ट कन्फाइंड इन स्पिनिंग का सा थोड़ा बहुत मैंने इंट्रोडक्शन दे दिया कि कैसे का टाइम जी का कितना था लेना कौन चानो देखो अच्छी हो सानो और जेनेटिक चिता पर जेनेटिक नेचर लॉन्ग बस हाँ दूसरा जो है इन्वायरमेंट दिस इज द टेम्परेचर राइट टंगो हम बस हाँ टंगो जो तो प्लेन एरिया जो ना यूँ थे उन लोग पश्मीना गया so quantity and quality na obviously micron is diameter some shit thamo nangyala तो वो रेंज करता है आपका 12-13 माइक्रोन तो उससे ऊपर आ गया तो फिर डेफिनेटली आपका समथिंग इज कुछ तो गड़बड़ है मतलब तो या तो आपका मैनेजमेंट सही नहीं जा रहा है या इन्वायरमेंट का कुछ गड़बड़ है या तो आप ब्रीड का कुछ है कुछ जब ब्रीडिंग सीजन नहीं होना पा तो टाइम में का फिर कुछ अलग हो गया तो कुछ बेसिक एस्पेक्ट्स हैं कुछ इसमें रॉकेट साइंस में क्या समझा आप अगर 10 दिन 20 दिन आका दुखना थोड़ा देखोगे गोड्स ग्रेजिंग आखे दिलों ना यू विल नो एवरीथिंग यार एंड देन पूरा टाइम मेहनत हो गया ना यार जो का अप्रैल महीना कॉम्बिंग है का जो एंड ऑब्वियसली चाहता हूँ पर देन उसके लिए भी होता है थोड़ा स्लॉटर वाटर एंड मटन दैट इज ऑल्सो पार्ट ऑफ देयर यू नो लाइक बिजनेस है ना So because we are focusing on passion, we can यहाँ जो था queries. मैं सर लेकिन कल वो नो लगा नॉलेज तीन नया मत आए तो पुनः वैसे तो जैसे कि ये इको फ्रेंडली मला ठीक वो तो फिर कितना था नायलॉन भी यूज़ करते हैं तो नायलॉन ने सॉक्स को ना मागों से मिलो नायलॉन ने आता चीज़ को ना फोगान हो जाए मिलो तो वो फैक्टर वही आ जाता है जो मतलब प्रैक्टिकली दिन ब दिन जो हम बात करते रहते दैट इज़ व्हाट आई एम सेइंग अगेन हियर वही चीज़ है हाँ सर ते फिर जो आप अभी जो कर रहे हो स्पिनिंग थ्रू योर दिस स्पिनिंग व्हील दैट इज़ द मोस्ट वायबल ऑप्शन बट this is for your knowledge कि तेना के ना हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है and then तेना के ना नायलॉन शेना नायलॉन is again poctures notches eco friendly मानकान तो वेक्टर समय हों सा त्यो जिस दिन या वो चीज़ है वाह ये हम चित्तों को एडिट है तो आपको नेक्स्ट लेक्चर कौन सा है नेक्स्ट लेक्चर एक श्रीनगर से प्रोफेसर आ रहे हैं लेकिन अभी वो डिले है